अरे मैं नदी पार कैसे करूं? मुझे तो तैरना भी नहीं आता। रुको दोस्त, मैं तुम्हारी मदद करता हूँ। ये लो, बन गया पुल। अब तुम नदी पार हो सकते हो। अरे मेरी मदद करो, मेरी सामान उठाने में। रुको, मैं तुम्हारी मदद करता हूँ। ये लो, तुम्हारा सामान लोड हो गया। धन्यवाद जेसीबी। আজকে দেখবো কে কে শয়তানকে হারিয়ে আল্লাহকে খুশি করতে চায়। যদি আল্লাহকে খুশি করতে চাও ভিডিওতে লাইক করে চ্যানেলটা সাবস্ক্রাইব করে কমেন্টে আল্লাহু আকবার লিখে দাও। আর যদি শয়তানকে খুশি করতে চাও তাহলে এগুলো কিছুই করতে